देखो इस तरह हेल्दी मील बनाया जाता है। अब ये मील देखो, और ये कब बनाएगा वो मील देखिए। इसमें टोटल वेजिटेबल्स हैं, उसके बाद में ओनियन है, गार्लिक है, इनको सबको पीस कर, उसके बाद में चिकन है, ऑलिव ऑयल डाला है इसमें, अब उसको ओवन में रख देंगे। अभी कुछ मिनट के बाद में देखो कितना